स्नोरिंग, खर्राटे आना और स्लीप एपनिया, सोते सोते श्वास रुक जाना, ये ऐसी समस्याएं हैं जिनकी मॉडर्न मेडिकल साइंस में कोई दवाई नहीं है। कपालभाति प्राणायाम और उज्जाई प्राणायाम, ये दोनों प्राणायाम करा देने से खर्राटे और स्लीप एपनिया से 100% मुक्ति पा सकते हो। गले को टाइट करके श्वास को लंबा गहरा भरते हैं और श्वास को भरने के बाद थोड़ी देर यथाशक्ति रोक करके रखते हैं और दाएं नाक को बंद करके बाएं से श्वास को बाहर छोड़ देते हैं। इसको उज्जाई प्राणायाम कहते हैं। यथाशक्ति थोड़ी देर रोकने के बाद दाएं नाक को बंद किया अंगूठे से और बाएं नाक से सांस को बाहर छोड़ दिया। ऐसे इसको कंटिन्यूअस 5 बार, 7 बार, 11 बार तक किया जा सकता है। किसी किसी को तो खर्राटे की इतनी ज्यादा समस्या होती है कि परिवार में दूसरा कोई व्यक्ति यदि वो सोए तो सो ही नहीं सकते, सबको जागना पड़ता है। और खर्राटा जब ज्यादा बढ़ जाता तब यह हमारे जीवन को भी संकट में डाल सकता है। कपालभाति प्राणायाम नियमित रूप से करने से खर्राटे तो 100% अच्छे होते ही हैं। थ्रोट इन्फेक्शन, थायराइड की प्रॉब्लम, टॉन्सिल की प्रॉब्लम और भी दूसरे कफ रोगों में बहुत अधिक लाभ होता है। वैसे खर्राटे की समस्या ज्यादातर मोटे लोगों को होती है, जिनकी कफ की प्रकृति होती है उनको होती है। तो उज्जाई प्राणायाम से कफ रोग से भी आप मुक्ति पाते हैं। तो ये उज्जाई प्राणायाम 5, 7, 11 बार तक आसानी से किया जा सकता है। और उज्जाई प्राणायाम के बाद एक और महत्वपूर्ण प्रक्रिया है खर्राटे के लिए, कपालभाति। जिनको भी खर्राटे की समस्या हो, स्नोरिंग या स्लीप एपनिया की समस्या हो, उनको ये कपालभाति प्राणायाम 15-20 मिनट तक रोज करना चाहिए। स्लीप एपनिया के लिए और खर्राटे के लिए अनुलोम विलोम प्राणायाम भी बहुत जरूरी है, जिसको 5 से 10 मिनट तक प्रतिदिन करना चाहिए। कपालभाति में 1 सेकंड में एक श्वास को बाहर छोड़ते हैं, एक स्ट्रोक लगता है। और अनुलोम विलोम में दाएं नाक को बंद करके बाएं नाक से सांस को भरते हैं और बाएं को बंद करके फिर दाएं से सांस को बाहर छोड़ देते हैं। फिर दाएं से सांस को भरते हैं और बाएं से सांस को बाहर छोड़ देते हैं। ऐसे ही निरंतर ये 5 से 10 मिनट जरूर करना चाहिए, जिनको भी खर्राटे और स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम है उनके लिए। अंगूठे के नीचे ये गले और थायराइड का पॉइंट भी दबा सकते हैं। ये भी गले के लिए, थायराइड के लिए, खर्राटे के लिए, स्नोरिंग, स्लीप एपनिया के लिए बहुत ही अच्छा पॉइंट है। त्रिकुटा चूर्ण शहद में मिला करके आधा ग्राम सुबह शाम शहद या गर्म पानी के साथ लेने से भी खर्राटे में विशेष लाभ होगा।